ये क्या चल रहा है? मेरी चैट में करण भाई लिखते हैं, अरे सुरेश वो चॉकलेट फेंकियो बेटा। ब्रो आप क्या कर रहे हो, ये कौन से नशे हैं ब्रो? ये रमेश सुरेश वाला ऐड देख के आए हैं ब्रो भी। कोई अच्छा, बात नहीं, ये माफ वो कर देना, बीबी की माफ कर वॉइस दे। देख के आए हैं। ओ हाँ अच्छा अच्छा वो। तूने देखा भी है ले साले? लो भिंडी ले लो। ये 20 रुपए किलो, 20 रुपए किलो। गाइस क्या करे, प्रोफेशनलिज्म। अरे Bring up अरे voice chat. अरविंद, शाहरुख भाई, अरविंद सीएम। मैंने पढ़ा ऋषिकेश मोदी। आप पेन किलर खाओ, मेरे से एनर्जी ड्रिंक भी ले लो। अल्फा भाई सुनो, हेलो। हाँ भाई भाई यार, यार क्या मैंने है? कभी सोचा भी नहीं था भाई। ओ भाई मैंने क्या कभी बात कर सोचा रहे भी ये नहीं था पुराना कि हो और गया, इसी ये बात पे पुराना हो आप गया, कुछ आते हो नया लाओ। मुंबई। अरे भाई सच में यार, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि आप लोगों के साथ खेलूंगा भी मैं। Excellent work. यार भाई अब इतनी सच बड़ी में बात ब्रो बोल के हमने ना भी नहीं भाई। सोचा था कभी आप हमारे साथ खेलेंगे। हाँ मैंने तो सोचा था हमारे साथ खेलेंगे कैंप, पर आ गए अल्फा। ओह। नहीं भाई सच में ब्रो यार, वैसे आजकल एक बात बहुत बताओ बड़ा ना, फैन भाई। आजकल मैं सैनॉक में ओ टीम बड़े का फैन भाई हूँ। विद द 1000। सुनो क्या अल्फा भाई, बात, सारे शाउट आउट एक बार में। अरे साहिल भाई, हाँ बोलो अरे बोलो भाई। अल्फा भाई एक बात सही। बताओ, सैनॉक में जोन कैंप हम अल्फा हाँ क्यों भाई, बना बड़ा बोलो। है फास्ट आज? रनर है। ओ बंदा ओ वाइपर अगर मारा तो अरे हमें भाई ओपी इन द चैट कर दो यार। अरे भाई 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 माइक माइक, अल्फा भाई जल्दी माइक ऑफ करो भाई। अल्फा भाई हेलो। अल्फा भाई, बड़े भाई कतई हो। ओए रेबल रेबल सुन। ओ भाई भाई मरने वाला, बहुत बहुत फीलिंग आ रहा है भाई। पे हेलमेट भी नहीं, भी बाजा फाड़ी। Help! चुप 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 वहीं पर बच जाएगा। हां चुप चुप कंटेनर के अंदर चुप रुक चुप चुप पीछे से चुप पड़ी चुप। मेरे। रेबल एकदम पीछे। Enemies ahead. रहेगा फॉल बैक टू सेफ। भाई मेरी आई हेल्थ, कांट कम, मेरे पीछे भी बंदा है। भाई मेरी हेल्थ, भाई पर मैं तेरे पास आ रहा हूं। भाई रहेगा को भी लाल कर दिया अबे। इधर आ वाइपर, यहीं पे हील है तेरे पास? लग गए ब्रो। थर्ड तो मैं नहीं आ सकता। रेबल यार, ऐसा तो होने नहीं सकता। अबे सामने बंदा है, रहेगा पीछे भी बंदा है मेरे। चुप कर एक मिनट। ओ भाई कंटेनर में गुज्जा बता रहा हूं बेस्ट है। क्या नंबर है? आगे उस आगे दिन वाली आगे फील्डिंग ब्रो, उस दिन वाली फील्डिंग ब्रो, ये हमेशा वाली आजा, फील्ड, ये हमारी ये फील्डिंग हमेशा काम करती है ब्रो। ब्रो मेरे हाथ में शॉटगन है, हाँ, सीधा हमेशा खोल काम दूंगा करती है। उसको, नानी यार। जय भद्रकाली, जय भद्रकाली, जय भद्रकाली। तू क्या आ गया? फट पगला। एक्सक्यूज मी। ए तेरे को एंट्री किसने दिया? सुन हाँ सुन, तुम दोनों पे देखेगा वो, मैं तुम, अरे ये क्या कर रहा है? रेबल हिल भाई नहीं। तुम्हारी एंट्री सही में नहीं है। अबे सुन एक भाई काम कुछ कर, हीलिंग है? रेबल तू भी नॉक हो जा। नहीं आगे आगे चुप चुप चुप, हिलना मत। अबे सीन चल रही है अभी। सुन ये इस पे 12 ये लगा, पूरी लगा ले थोड़ी। लगा रहा हूं। रहेगा। सुन सुन, मेरे को भी दरवाजे नहीं की आ रहा ऐसी है, ये क्या बंदा- बात हुई? चुप, ये ले, ये तू लगा। वो देख बेला बोल रहा है ये देख, मेरे ये को। लगा, ये लगा, लगा। ये क्या लगाएगा? तो यही दिया है मेरे को लगाने को वो। चुप रहा, हिलना मत अभी। ओए सुन, अबे ऑटो- खड़ा मत सुन तो मेरी बात सुन। नूब, देख ना। चुप चुप चुप, ऑटो पिकअप ऑफ कर अपना, और ये बंदा आएगा उठाएगा, ठीक है? तू मत उठाइयो, तू मत अबे उठाइयो। उसके पास गन, उसमें दो अबे गन पागल है। उसके पास 2 गन होगी तो कैसा उठाएगा? उसकी बोलता अपने ओए पास उनकी दो लड़ाई गन होगी, होगी, उसके पास लड़ाई होगी। होगी, लड़ाई होगी। पैन गिरा उसके लिए, पैन ये गिरा। रेबल भाई, हट माँ जा। कसम भाई, फुटस्टेप दे रहा है उसको। नूब मत दे रेबल, लेट जा रहा है एक जगह रेबल। मौली आ गई, मौली आ गई। पीछे वहीं पर आ गया। अबे ये देख मौली पैन देख। किधर गायब हो गया ब्रो? ये अगर रेबल सुन, वो मौली आया और यही उठा के हम पे मारा ना उसने उठा मौली। के नहीं ये आया। यूज स्केटबोर्ड यूज करने का ऑप्शन आ रहा है, कर दूं क्या यूज? देखियो मुंबई पर, देखियो ये पता है, ये मौली ना यहाँ रख रहा है गेट पे। वही अगर वो मौली ले, ये मत करो बे। एक ही फुटस्टेप दो, एक ही फुटस्टेप दो, वो आएगा पक्का आएगा। एक ही फुटस्टेप दो। सोल टू द रेस्क्यू, नकली सोल टू द रेस्क्यू। हाँ भाई पर तेरी टोपी उछाल के मारेगा तेरे को। सुन मेरे पास एक आइडिया है। साइड जा, मेरे पास कितने कितने पहला मैं ही फूटूंगा। रेबल हट जा। पुश हो नहीं गया, है पुश हो zero। गया, पुश हो गया, मत हिलो बे। मैं रहेगा, रेबल देखिए वहीं पर क्या कर रहा है। रेबल लेफ्ट जा। ये क्या कर रहा है वाइपर? हट जा। आगे आगे आगे, लेफ्ट जा ना। अबे मत हिलो। चु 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 आगे आगे।
हगा हगा 200 किलो हगा हगा लूटो लूटो नहीं कर लूटो रहा था मैं हेल्थ मेड्स भागो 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 रुक जा टीपी पूरी चलाऊंगा तुम लोग मत चलाना कुछ शॉटगन मत चलाना रहेगा ओए शॉटगन नीड हो फिनिश गया, करने के लिए नीड निकल रहा है, नीड निकल रहा है, मैं बता रहा हूँ नीड निकल रहा है। कुछ नहीं हुआ मैं बाहर रेट था बे वाइपर बाहर झूठा एक जाके नंबर का फटा यार बे यार बाहर था ये ऑब्वियसली झूठा है बे रे। वाइपर थोड़ी बोला कुछ पगला है क्या रिवाइव दे ओए रेबल वाइपर कुछ भी हो वाइपर रिवाइव दे रेबल आने मत दियो एंट्री से रेबल शूट कर वाइपर तो रिवाइव दे पुराना ओ पे रिवाइव दे अरे है कैसे टीममेट हो रुक जा रीलोड अरे हाय भाई एक मैं सेकंड। इस बार भी रिवाइव ना होने के कारण मरा ना मैं अगर कारण स्मोक कर मुंह पे नहीं रेबेल अपने को वाह, दिखना चाहिए पगला कौन आ रहा है, रेबेल उसको नहीं भाई, दिखना चाहिए पगला। किधर आना है ब्रो बाहर कर रहा है, चुप करोगे भाई तुम? फर्स्ट एड जल्दी ये रेबेल अंदर आ first गया aid। फिर रेबल फर्स्ट एड दे फर्स्ट एड ढूंढ रहा हूँ ढूंढ रहा हूँ, नहीं है कुछ भी नहीं है इस पे, चलो ब्रो अंदर। भागो यहां से ब्रो जोन जाना है आ गया रेबल ने आ गया लग गए हां रेबल ने आ गया चुप रहे, माइक पीछे ऑफ। दो और पट्टी मिली ओए बा गोकू को थर्ड नॉक है गोकू ब्लीड करेगा चिल्लाएगा गोकू अंदर रुक आ रहा हूं मैं भी आ रहा हूं डरना नहीं ओ भाई डर गया मैं मर गया। उसको किसी और ने मार दिया कहां से रेबल मारा जल्दी रेबल वो मर गया उसको किसी और ने हाँ मार ठीक है दिया ठीक है, हाँ पता किसी और ने मार दी पीछे से। सुनो ये सामने बंदा लग सामने बंदा। गया सामने रहेगा कवर रहेगा कवर पीछे जा आजा रेबल फायर पीछे बोलते फ्री फायर बोलते किसको- मेरे लगे पड़े हैं। कोई किसको पट्टी कौन लगा रहा है? मैंने दी थी, मतलब अबे तू नहीं, दे मैंने- दे मुझे पट्टी। अरे मेरे से ले ले बहुत है पट्टी मेरे पे रहेगा साले अरे मेरे को अभी दे 10 मेरे को मिला भी मेरे को अभी 10 पट्टी मिला है ये ले 3 ले मेरा फुल हेल्थ हो गया अब तुम लोग जाके डीप भाई को लूटो दे मेरे को दे कुछ नहीं मिला उस पे जल्दी दिया मैंने वाइपर कहां है अबे ये गाड़ी सामने। पड़ी है नीचे बे मैं रह गया, अरे कहां मैं रह है गया, रह गया। वो रेबल ये गाड़ी लेके आ रेबल ये गाड़ी लेके आ रेबल ये गाड़ी लेके आ तो एक Enemies मोड़ आया रेबेल को उधर छोड़ वो भाई बहन, अरे रेबल कोई नहीं इतना भी बड़ी मुसीबत नहीं है रेबल किधर मेरे है पीछे बाबा? गाड़ी मेरे पीछे गाड़ी आ रही है मेरे पीछे पूरी गाड़ी आ रही है जल्दी आओ भाई किधर है तू भाई अरे ओए आ गई गाड़ी लग गए भाई मैं मर गया भाई गाड़ी आ गई भाई हेल्थ भाई लग गई अरे किसने मार दी इंडिया के रिवाइव दे रेबल रिवाइव दे यार अबे नहीं, पट्टी मैं हिल ले रहा हूँ। अरे ए हाय मैं ब्लीड होके फिर मर जाऊंगा मां कसम का क्या भाई हीलिंग मेरा हेल्थ ज्यादा कम है देख मेरा मेरे को रेबल देख यार। मैं तेरे को बचाया देख इतना कुछ नहीं मिल रहा, मेरा कुछ नहीं मिल रहा, माँ कसम कुछ नहीं मिल फर्स्ट रहा। एड मिल गई ओ भाई जल्दी ये ले अरे रेबेल यार। एक फर्स्ट एड ले मेरे को फर्स्ट एड दे जल्दी, यार जल्दी रेगल टॉस जल्दी दे। यार मैं नहीं मरेगा तू, चुप रह। रहेगा ब्रो देख हमने पूरा मैं तो पूरा तेरे को ही बचाने स्प्रे दिया ठीक है तो अब ये मत बोल मरने दिया अब जल्दी बैठ अरे जल्दी कौन है बैठ, बे जल्दी उड़ अरे मत उछाल के रे मेरे को जल्दी पट्टी मार भाई रेगल को छाल मत यार। चलो गुड नाइट। ओ मैं भाई, जल्दी से निकला ओ गड्डी वो गड्डी लेके पर गलत भाई क्या मत वो है सड़क पे एक चोरा मोड़, इसमें सॉरी साला रास्ते पे चोर आ गया तेरा चोर कहां से आ गए रेबल इसमें यार तेरी नियत में ही खोट है भाई, जो भी कहो, जो स्ट्रैट हमने करी है ना ब्रो, ब्रो गॉड लेवल मतलब देख रहा लैंड लेफ्ट फ्लेयर ब्रो गाइस वी नीड 40 मोर सब्सक्राइबर्स, जल्दी से कर दो। 46,400। सीधा अंदर ले ओ भाई नहीं अंदर मत ले ओ भाई ब्रो लग गए कहाँ ही रोक दिया। ब्रो लग गए निकल, नेट कर रहा हूँ। जल्दी चल दो एक ही लौंडे लौंडा, दो ही है दो- ऊपर डाल छत पे दोनों छत पे नेट करा, छत पे नेट। तीन है ओ तीन हो गए हाँ ठीक है 3 हो गए और एक डाला क्या नेड नेड एक और डाल रहा हूँ, एक लोटस नेट है, रुक जाओ। चलो ऑल डेड ब्रो क्या लूट है ब्रो तेरे भाई का 999 क्यों नेड था ब्रो
सुन क्या हुआ कि ये किसी चल, और जल्दी से चला। लड़ रहे थे। चल चुप हो जा, चल चल कहानी मैं नहीं बता जा रहा रहा। हूँ। रेबल मैं आ नहीं जा कहाँ रहा। है रेबल? मैं नहीं जा रहा सोल वर्सेस 8 बिट होते हुए भाई, मैं नाराज हूँ भाई, अब मैं रह के जाएंगे अरे तुम आ ऐसे कैसे बोल रहा है? आना भाई है। लेके जा ऐसे, यहाँ गाड़ी रोक, दूर वहीं रोक, गाड़ी वहीं रोक पहले। आ हाँ रेबल अब आप लेके ऐसे उतर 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 चल, और चल, लेके चल, आ। चल, जल्दी चल। हाँ हाथ से लेके आ, जल्दी। हाथ से तेरा। क्या हाँ लेके आ? उठूंगा ही नहीं मैं, ऐसे उठा क्या के लेके लेके आ? जा। मैं उठा रेबल बैठ जा, मैं बता रहा हूँ रेबल बैठ, फूटेगा फूटेगा। मजाक कर लिया रेबल। अनबिलीवेबल। कोई मजाक हो रही है? रेबल मत ऐसे कर बच के भाई निकले, तेरे को ओए, ऐसा मरना है? आरी की आवाज आ रही है, आरी की आवाज आ रही है। डीपी चल रहा था उधर। रोज आ रहे। थक जाएगा, आजा बंदे आगे। यही है ब्रो, एल यही है। ओए कंपाउंड में वाइपर नहीं, वाइपर तू ही बचा है। मत बोलो। वाइपर रिवाइव दे, वाइपर रिवाइव दे। इसको मत दे, मेरे को दे, यूजफुल आदमी को रिवाइव दे। अरे यूजलेस है ये। इधर है। हो गया, खत्म। ओ मेरे इधर को ही दे। है, ठीक है। कहाँ पे रेबल? कूद रहे हैं ये, नहीं कूदना नहीं है ब्रो, यहाँ पे लगे पड़े हैं हमारे। नॉक कंपाउंड में वाइपर। कंपाउंड से पुश कर, लेफ्ट में बंदा है, राइट पर ऑल डेड। नाइस टर्की वन, लौंडा ब्रो, टर्की लौंडे। नाइस वन। टर्की लौंडा था क्या? मार था। सुन उधर ओए, उधर वो डीपी पड़ चल गई। रही थी पानी की तरफ। और आज की रात भाई 1 एचपी Enemies ahead. Enemies ahead. काम देखा। पुश कर उसको, पुश कर। पीछे भी डीपी वाला था इधर, ठीक है। वो मीटअप था शायद। वो ध्यान meetup रखना। था। किधर? कोई तो मीटअप। नेट डाल रहा हूं मैं। ओपी वाइपर हटा। पुश कर। एक नेट और एक नेट डाल रहा हूँ। एक पूरा अंदर डाला स्टेज पे मत जाना रेबल, स्टेज पे मत जाना, ऊपर वाले स्टेज पे मत जाना, ऊपर वाले मत छत जाना। के स्टेज पे डाला है। हाँ चल। चल चल चल। क्या किल चुरा है, मजा आ गया। ये जो डरा होगा ना, ये लास्ट बंदा आर्यन। पूरा बाजा फटेल ब्रो। बंदा नहीं हाँ बंदा स्क्वाड। तेल खत्म हो रोक, गया। रोक, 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 रोक। तेल खत्म। अरे लेफ्ट में रुका था तो। अरे भाई माँ कसम। अबे नहीं, पूरी पार्किंग करनी थी। रुक, नेट कर रहा हूँ, रुक जा। नेट यहीं गिर गया, ये नेट यहीं गिर गया, नेट यहीं गिर गया, गाड़ी के पास में मर गया। गाड़ी के पास बोला। बच गया, मैं ब्लीड आउट हो गया, वाइपर में ब्लीड आउट। अरे रुकना। किसने मारा? क्यों खेल रहा है गाड़ी ब्रो? गाड़ी गाड़ी सामने। भाई ब्रो Enemies ahead. हेड खाए गाड़ी वाला। इधर है। तेरे हर शॉट में हेड खाता है वो। हाँ सुबह शाम नाश्ते में हेड खाते रहता हो तेरा। बटन दबाते रहो यार, जल्दी से यार, 20 चाहिए और तो मार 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 मार। रोक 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 रोक। वही ब्रिगेड। वो भाई देख के बहुत लो तो। आ गया तीनों की हेल्थ गायब है। भाई ये रेबल चू ओ पड़ी किल चोरी। भाई क्या नॉक, क्या दो लोग को खाया लेट के मैं इतने हेल्थ में। क्या गाड़ी चलाई है ब्रो, उनके सारे M249 से होगी। सब अंदर घुसे हुए हैं टनल में। देखा, देख फिर देखा तू कहाँ बोल के कवर दिलवा रहा है। वन एचपी कौन 1 एचपी? राइट में, राइट रिज वाला। इधर आइए, इधर मैं जिधर जा रहा हूँ गाड़ी लेके सब निकला, आ एक रहे बंदा पीछे। ऑन फुट है। एक और है पेड़ के पीछे। कहां है? ऑल डेड। उठा उठा रेबल चूयो। मेल कर रहा हूँ। उठा भाई उसको। अबे वाइपर तेरे तू क्या एक स्मोक कर रहा था वहां पे? उनकी गाड़ी फंसा, यहां से फंसा दे उनको एंट्रेंस। 1 एचपी भाई, हेड क्या खाया है? भाई कैसे नहीं मरा। सारों टनल के अंदर अभी जो है उनको मैं अटका के रखा हूँ। एमके वालों को दिया तुम लोग रेबल। ऊपर संभाल लो। हाँ तो उनका रास्ता मेरे लिए एमके clear वाले को push कर रहा ठीक है?
मैं एमके पे पुश करूं, तू कवर दे राइट से मुझे। पा रहे होंगे। अरे हिल बैटल करना है मुझे लगता है। कह रहा हिल बेटर करना। तीन लौंडे गया, जोन से नॉक हो गया एक। बहुत भाई जी बे जी। ये किल्स देख रहे मुझे कितने हुए हैं। माँ कसम ये किल। अबे यार फालतू मर गया बे मैं। अबे मेरे तो 16 है बे। अबे डैमेज ब्रो, डैमेज बोलते हैं। ब्रो डैमेज और रिवाइव। डैमेज बोलते हैं, डैमेज। नहीं तुम दोनों का 99.2 डैमेज क्या है रेटिंग है। ब्रो? 6 रिवाइव, 6 रिवाइव। इंस्टेंट रिवाइव। अबे रेबेल का सब कुछ ज्यादा है। ये revive bro, एमवीपी कैसे? damage- अच्छा रिवाइव का ज्यादा मिलता है। नहीं कैसे डैमेज हाँ मेरा रिवाइव ज्यादा- का मिलता है, अबे रिवाइव revive का का बहुत मिलता मिलता है। हाँ है। कितना 40 किल्स अपन 3 किए। ओ भाई